में देखा कर जब मैं बात करता हूँ, मैं वो लौंडा नहीं हूँ जो तेरे साथ पढ़ता हूँ। व्हाइट गिनी लाया हूँ तुझे पिक कर लूँ, देख लूंगा आशिक को तेरी टीचर लूँ। लेके चलूँ राइट पे फिर छत खोल के, सीधी बात करूँ ना करूँ तोल मोल के। टुनाइट I gotta hold you tight, आज होगी लेट फोन करके घर पे बोल। घर पे चलना है या पहले जाएगी क्लब, नहीं मेरा मतलब घर के क्लब। तब लूंगा लेफ्ट नहीं तो राइट, क्लब में होगा शोर बेबी घर पे पिलो फाइट। यू डिसाइड क्या करना है, तुझको तो जरा सा भी डरना है। शैंपेन गिरती है तूने मेरी पेन पे, कहती है चेंज कर लो होटल लेके रेंट पे। सुना तेरे कॉलेज में मेरे गाने बैन है, पढ़ने लिखने का तेरा ना कोई प्लान है। पास करा दूं फोन घुमा तेरी प्रिंसिपल भी बेबी शो की फैन है। तेरी प्रिंसिपल भी बेबी शो की फैन है। Yo एब्सेंट सिंगर